Hello student, welcome back to my channel. In this video, I'm going to explain the poem explanation of grade 2 NCERT book English Marigold and name of the poem that is Rain. So let's get started to understand the poem and its hard word also. स्टूडेंट बेसिकली इस पोएम में क्या है ना, बारिश के बारे में बात करी। जैसे आप बारिश होती है ना, जब बारिश का सीज़न होता है हर जगह, और साथ में पेड़ पौधों पे भी होती है, छत पे भी होती है, हर जगह होती है, तो वही बारे में बात की गई है। द रेन इज़ रेनिंग ऑल अराउंड, इट फॉल्स ऑन फील्ड एंड ट्री, इट फॉल्स ऑन द अम्ब्रेला हेयर एंड ऑन शिप एट सी। ऑल अराउंड का मतलब होता है स्टूडेंट हर तरफ, एवरीवेयर। और फील्ड मतलब होता है जैसे खेत होते हैं ना, आप लोगों ने देखे होंगे जो फार्मिंग के लिए यूज़ होते हैं, तो उनको हम फील्ड बोलते हैं। अम्ब्रेला होता है आपका छाता, आपको पता है ना, एक प्रोटेक्टिंग लेयर होती है जो आपको रेन से प्रोटेक्ट करती है। एंड शिप होता है जहाज, अ लार्ज साइज बोट। तो इसमें सिंपल क्या था इन 4 लाइन्स में, द रेन इज़ रेनिंग ऑल अराउंड, बारिश चारों तरफ हो रही है। इट फॉल्स ऑन दी फील्ड एंड ट्री, वो किन पर गिरती है। फॉल मतलब होता है गिरना, मतलब यहाँ पे बारिश किस किस के ऊपर हो रही है, खेतों पर हो रही है, पेड़ों पर हो रही है। इट रेन्स ऑन दी अम्ब्रेलाज हेयर, और यहाँ जो छाता है उसके ऊपर भी हो रही है। एंड ऑन द शिप्स एट सी, और वहाँ जो समुद्री जहाज है ना, उनके ऊपर भी बारिश हो रही है। सो दिस इज़ ऑल अबाउट द रेन